तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे बोया माइक में अगर आपका बैटरी प्रॉब्लम होता होगा, बैटरी डिस्चार्ज हो जाता है तो उसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। आज की इस वीडियो पे आपको यही देखने को मिलेगा कि अगर आपका बोया M1 माइक है और उसका जो बैटरी अगर डैमेज हो जाता है, उसे मतलब कि बैटरी पावर जो है कम हो जाता है, और अगर आप अपना DSLR में उसे सेट करते हैं तो क्या दिक्कत होता है। दोस्तों मैं बता दूं कि मेरा जो कैनन का जो कैमरा था, कैनन 200D Mark II कैमरा था, और उसमें बोया M1 जो माइक है, ये मैंने माइक को उसमें इंसर्ट किए तो मैनुअल जो मूड होता है, मैनुअल मूड में मैंने रिकॉर्डिंग को चालू किए। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो कैमरा का जो बटन यहाँ पे दिया हुआ रहता है, यहाँ पे देख सकते हैं। इस बटन को मैंने जैसे यहाँ पे चालू किए तो रिकॉर्डिंग तो हो रहा था, लेकिन जो वॉइस है वो लो हो रहा था। अगर आप कैमरा का जो सेटिंग पे आप जाके देखेंगे, जो आपका वीडियो मोड पे जाके कैमरा सेटिंग के अंदर साउंड रिकॉर्डिंग जो सेटिंग है, वहाँ पे जो रिकॉर्डिंग लेवल जो है आप 4 ही रखते हैं। अधिकतर जो मैनुअली वो 4 ही रहता है, और 4 रखने के दौरान भी से आप रिकॉर्ड करेंगे तो वो आपका लो क्वालिटी आएगा वॉइस, ठीक ना। मतलब कि जितना आपको हाई क्वालिटी में आना चाहिए, मतलब लो क्वालिटी मतलब कि आवाज़ आपका कम आएगा, लो साउंड आएगा, प्रॉब्लम होगा, लो साउंड एकदम कम। मतलब आप लगें कि मैं माइक को इतना दूर में रखा हूँ और मैं बोल रहा हूँ, इस तरह का प्रॉब्लम होता है। और मेरे साथ भी इस तरह हो रहा था। तो हुआ क्या, इसका जो बैटरी है वो लो हो गया था, मतलब कि वो डिस्चार्ज हो गया था, और इस कारण से ये प्रॉब्लम हो रहा था। तो जब भी आपका कैनन का कैमरा में आप इसे रिकॉर्डिंग करते हैं अपने मोबाइल में, उसे एक्सपोर्ट करके या फिर जैसे भी हो आप उसे सुनते हैं, तो आपको आवाज़ कम आपको जब भी आप सुनाई दे, तो आप समझ लीजिए कि आपका जो इसका माइक का जो बैटरी है वो लो हो गया है, मतलब वो डिस्चार्ज हो गया है। मार्केट में आपको 20-30 रुपये में आपको बैटरी मिल जाएगा। LR साइज 44 बैटरी का नंबर है शायद, और वही बैटरी आपको फिर से ले लेना है। अन्यथा आप जो इसका सेल खोलेंगे तो उसके पीछे में आपका वहाँ पे जो बैटरी नंबर है वो लिखा हुआ रहता है, या फिर उस बैटरी को लेके आप बाज़ार जा सकते हैं, जहाँ पे घड़ी का दुकान आपको, जहाँ घड़ी उड़ी बिकता है वहाँ पे वो बैटरी मिल जाता है बहुत ही आसान तरीके से। आपका जहाँ पे नज़दीकी मार्केट है, जहाँ घड़ी दुकान है, आप वहाँ जाइएगा, और वहाँ पे जाने के बाद इस जो बैटरी है वो लेके चल जाना है, या फिर आप सैंपल उसको दिखाइएगा, या फिर अपना जो बैटरी का नंबर है उस नंबर को वहाँ पे आप बताइएगा तो आपको वो बैटरी दे देता है। अगर आप ऑनलाइन परचेज़ करते हैं तो ऑनलाइन भी आप ख़रीद सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको टाइम लग जाएगा, 2 से 5-7 दिन तक लग सकता है, और जिसका जिस तरह एरिया है वहाँ पे उस तरह डिपेंड करता है उस तरह, मतलब डिलीवरी का टाइम पे। तो मैंने ये बताया कि अगर आपका बोया माइक, कैनन DSLR या फिर निकॉन DSLR, जो भी DSLR आप में आप यूज़ कर रहे हैं, और जो वॉइस क्वालिटी है, आवाज़ बहुत कम आ रहा है, बहुत लो क्वालिटी आ रहा है, मतलब कि आप ज़ोर ज़ोर से बोल रहे हैं लेकिन रिकॉर्डिंग धीरे धीरे हो रहा है, लो क्वालिटी में हो रहा है, तो आप इसका जो माइक का जो बैटरी है वो आपको चेंज कर देना है। अन्यथा अगर आप मोबाइल से रिकॉर्डिंग करेंगे तो जो आपका कैमरा मोड को आप नीचे करके जो स्मार्टफोन आपको यहाँ पे स्विच रहता है उससे भी आप काम चला सकते हैं। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद है, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ घंटे के साथ आवाज़ दीजिएगा। फिर मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।